अच्छा, तो यहाँ पर आने के बाद क्या इम्प्रूवमेंट है, क्या मिला है? पहले मेरा 212 और 122 रहता था, अभी 180 और 90 हो गया। How are you feeling right now here? I'm feeling much better. For the past 3 days I haven't taken any medicine and my vertigo, I didn't have any dizziness for the last 3 days. ये जो रोड भी आप देख रहे हैं, ये रोड हरिद्वार की तरफ जाती है, ये ग्राम है नगला कुंभा, और बिल्कुल सीधे हाथ पे ये नीचे की तरफ ये गंग नहर है, और यहाँ से बिल्कुल आप सीधे देखेंगे तो ये हिम्स मेरठ है, जहाँ पर आज नेशनल खबर की टीम मौजूद है, और यहाँ पर डॉक्टर बीआरसी का 3 डेज का रेजिडेंशियल कैंप जो है वो लगा हुआ है। तमाम तरीके के पेशेंट्स यहाँ पर हैं, हर तरीके की प्रॉब्लम के, और 3 दिनों से यहाँ पर इलाज ले रहे हैं। उन सभी मरीजों से बात करते हैं और उन सभी मरीजों का एक्सपीरियंस क्या रहा है ये जानने की कोशिश करते हैं, और आप तक भी उनके एक्सपीरियंस को 3 दिनों के अंदर में उनका जो भी एक्सपीरियंस रहा है उसे पहुंचाने की कोशिश करते हैं। उसके बाद आपके तमाम जो सवाल होंगे वो आप हमें भेज सकते हैं। क्या इशू क्या था सर आपको? मुझे प्रेशर और शुगर की बीमारी थी। नाम क्या बताया आपने? मेरा नाम सरोज कुमार सिन्हा है, मैं मधुबनी जिला बिहार का निवासी हूँ। बिहार से हैं आप, क्या बताया आपने कि क्या दिक्कत थी आपको? मुझे ब्लड शुगर ज्यादा रहता है। अच्छा, डायबिटीज का इशू आपको रहा था? ब्लड प्रेशर का, दोनों का इशू है। कब से था ये? ब्लड प्रेशर तो हम लोग को 20 साल से है और शुगर है 6 साल से। 6 साल से शुगर है और ब्लड प्रेशर आपको 20 सालों से। अच्छा, तो यहाँ पर आने के बाद क्या इम्प्रूवमेंट है, क्या मिला है? पहले मेरा 212 और 122 रहता था, अभी 180 और 90 हो गया। डाइट के साथ, मतलब दवाइयों के साथ या बिना दवाइयों? नहीं, अभी बिना दवाई का। ठीक है, तो थेरेपी वगैरह क्या दी गई आपको? थेरेपी हॉट वाटर इमर्शन लोअर लेग में हुआ है और VVP हुआ है, हॉट वाटर और कोल्ड वाटर का बारी बारी से। तो इन चीज़ों से कुछ ना कुछ फर्क दिखा आपको? एक्यूप्रेशर भी हुआ था, उसका भी बहुत फायदा। सो व्हाट्स योर गुड नेम? हरिहरन। हरिहरन, या फ्रॉम वेयर यू आर? आई एम फ्रॉम दिल्ली। यू आर फ्रॉम दिल्ली, या व्हाट वाज द बेसिक इशू? इशू, सी द थिंग इज, आई हैड सम नी इशू, या बट नॉट वेरी, जस्ट माइनर। So then also one more issue is from the heels, there is a pain. Okay. That's why I came here, just to check how is it going. Knees, I'm not okay. And heel, it is better, but still that is pain on the right heel. It is pain. Okay. Yeah. It's been 3 days right now. Correct, yeah. Okay. Yeah, the 3rd day. Okay, okay. So how are you feeling right now? I'm feeling really good. And rather the best thing which I picked up from here is, one is the food. They are saying actually 3 times the food, they should be breakfast is fruits, then the lunch is raw vegetables, then second plate is the main course. Then the dinner should be before 8 o'clock, that's what they say. See, it may be a little challenging for me, the dinner thing. The rest I can follow. Dinner, because I reach home, back home around 8 o'clock in the night. So I just check with them, they can have some fruits or something before 6. So that should be done. Then the next breakfast. So that is overall good. And more than anything, I like the people here. They are very courteous, well managed, and all are well trained. They know their job and they are here to take care of the customers, rather patients here, very well. Okay. What about the environments, the facilities, or is there any specific problem did you face here or something? Problem doesn't know. I don't think so. So right now we have Indira Agarwal in this 3 days camp from Kolkata. What was the basic problem, ma'am? I was having vertigo. Okay. Since when? Last 3 years. Yeah. Okay. So had you treated about this? Yeah. Did you take any treatment or something? Yeah. In Calcutta, I had gone to many ENTs. So they said that basically all they don't have any medication for vertigo. There's a tablet called Vertin. You just take, whenever you feel like that your head is going dizziness, your heaviness, just take that Vertin, and that liquid should continue for 1 month, then stop. Again, you feel, you take it. There's no such remedy for vertigo. Okay. How are you feeling right now here? I'm feeling much better. For the past 3 days, I haven't taken any medicine
and my vertigo, I didn't have any dizziness for the last 3 days. Wow, that's so good. Okay, what about the diet, the therapies and other things, right? Environment is very good. I made so many friends here. Okay. And the food, actually I started this before only. Before coming to this camp, I had started the DIP diet before only. So I was much aware of what's going to happen here. And the food is a bit difficult to have raw vegetables, but you have to make a lifestyle change to become fit. That's okay. The one more. Girls can make friends anywhere. Yeah, that's true. Definitely. The problem is okay? Yeah, I'm purely cured by him. आपका शुभ नाम? श्रीमती संगीता टंडन. अच्छा, कहाँ से हैं आप? खंडवा. खंडवा से. जी. ठीक है. क्या दिक्कत क्या थी? मुझे ब्रेस्ट कैंसर हुआ था. ब्रेस्ट कैंसर. हाँ. तो कब हुआ है? ये 2-4 महीने पहले हुआ था. इंदौर में इसका ट्रीटमेंट चला. ऑपरेट हो गया. ऑपरेट हो चुका है. जी. ठीक है. तो आप फिर यहाँ पर आए? यहाँ पे कि आगे ना हो, आगे की सुरक्षा के लिए. ठीक है. आपको मतलब ये पता है ना कि ये दोबारा से जनरेट होता है, ऐसा कहा गया है आपसे? कहा गया है कि एक कैंसर सेल्स दोबारा आ सकते हैं. हाँ, पर जरूरी भी नहीं है वो. उसको अलग कर दिया जाए तो बहुत साल तक नहीं आता है. ठीक है. तो यहाँ पर 3 दिनों के अंदर में क्या आप मुझे बता सकते हैं आपका एक्सपीरियंस क्या रहा है? मेन एक्सपीरियंस यही है कि डाइट अपना सही रखो तो सब अच्छा रहता है. डाइट अच्छा रखने के लिए बोला गया. यहाँ पर डाइट दी क्या गई है आपको? डाइट में फ्रूट्स वगैरह दिए हैं, प्लांट का, मतलब कि एनिमल से रिलेटेड नहीं है कुछ भी. एनिमल प्रोडक्ट नहीं है, प्लांट प्रोडक्ट. हाँ जी. ठीक है. तो आप मेडिसिन वगैरह आपकी चल रही है अभी या बंद हो गई? मेडिसिन एक चल रही है, एक बंद हो गई. एक बंद हो गई है. ठीक है. तो यहाँ पर 3 दिनों के अंदर में एनवायरनमेंट कैसा है? क्या डाइट दी गई है, क्या थेरेपी दी गई है, इसके बारे में बताइए. थेरेपी में मुझे लेप दिया गया है और सिरुधारा, 2-3 थेरेपी दी ऐसे. ठीक है. और बाकी एटमॉस्फेयर तो बहुत मस्त है यहाँ पर. अच्छा है. आप ग्राउंड में जाते हैं, खाली पैर घूमते हैं, योगा वगैरह हो रहा है यहाँ पे? हाँ जी, हो रहा है. ठीक है. और मेडिसिन आपने बताई मुझे बंद. एक्सपीरियंस अच्छा है आपका? जी. ठीक है.